बारिश के देवता ने इस महिला को श्राप दिया है। इसके ऊपर हमेशा बारिश होती रहती है। ऑफिस पे आने पर लिफ्ट में भी हमेशा इसके सिर के ऊपर बारिश होती रहती है। कंप्यूटर पे काम करते वक्त चश्मा खराब हो जाता है, लेकिन चश्मे को साफ करने से भी कोई फर्क नहीं पड़ता। इसके ऑफिस के पेपर बारिश में भीग जाते हैं और कंप्यूटर भी शॉर्ट सर्किट की वजह से बंद हो जाता है। और जब वो रेस्टोरेंट में जाती है तब बारिश के कारण उसके खाने पर पानी गिर जाता है और वो खाने की स्वाद भी नहीं ले पाते हैं। वो चुपचाप मुस्कुराते हुए भीगे खाना को खाती रहती है। रेस्टोरेंट की बाहर बारिश हो रही थी और अपने चाटा खोलता है, पर फिर भी उसके सिर के ऊपर बारिश गिर रही होती है। तब वो चाटा फेंक कर आसमान की तरफ देखकर मुस्कुराता है। इससे हमें यही सीख मिलती है कि हालत जैसा भी वो हमेशा मुस्कुराना चाहिए। वीडियो को लाइक करना ना भूले।